मेरे इस व्लॉग में बने रहिए और जिसने अभी तक फॉलो नहीं किया वो फॉलो कर लो। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर मिनी व्लॉग में। उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होगे। मेरे पास आ जाता है साजिद, क्योंकि साजिद को लेना होता है फ़ोन। वो चला जाता है वेव मॉल, मैं भी जाता हूँ उसके साथ। वहाँ पे आ जाते हैं जुल्फार भाई, फिर साजिद करवाता है बिलिंग करवाने के बाद करता है अपने फ़ोन की अनबॉक्सिंग करने के बाद साजिद हो जाता है बहुत खुश। फ़ोन लेने के बाद हम आ जाते हैं वापस, साजिद जाता है मुझे छोड़ने। फिर मैं और अनायत भाई निकालते हैं गाड़ी, क्योंकि हमें जाना होता है रजौरी और रास्ते में बहुत ज़्यादा जाम होता है। हमसे निकलने के बाद हम पहुँच जाते हैं फ्लाई ओवर पे। फिर रास्ते में मैं चलाता हूँ गाड़ी खुद। ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। बाय बाय गाइस, मिलते हैं आपको नेक्स्ट मिनी ब्लॉग में।